नमस्कार। जब बच्चों को बहुत ज़्यादा खाँसी की समस्या है, इतना ज़्यादा खाँसी की समस्या है कि खाँसते-खाँसते आँख लाल हो जाता है, आँख में आँसू भी आ जाता है, खाँसते-खाँसते बच्चा को वोमिटिंग भी हो जाता है। जब वोमिटिंग बच्चा को होता है तो उसकी जो वोमिटिंग के समय उसमें जो लार निकलता है, यदि उस लार का दृश्य जो है यदि धागे की तरह होता है, तब ऐसे लक्षण में कोरिलियम रोगम 30 पोटेंसी की दवा बच्चों को सेवन कराने से इस समस्या में आराम मिल जाता है। तो इसी तरह के और भी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और दोस्तों के पास शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।